आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं तंदूर का वाइट मसाला कैसे बनाएं और कैसे स्टोर करें। टिप बोल के अंदर आपने डाल देना है काजू। काजू लिए हैं मैंने 400 ग्राम काजू, चाहे एक फाड़ा हो, दो फाड़े हो या 1/4 हो, लेकिन कड़वे नहीं होना चाहिए, ऐसे साफ होना चाहिए। और आपने इसमें डालना है गर्म पानी। गर्म मतलब गुनगुने से थोड़ा सा गर्म हो, और इसको भिगा के रख देना है। कम से कम 1 घंटा आप रखें। ये देखिए हमारे काजू बहुत ही अच्छी तरीके से भीग चुके हैं। भीगने से क्या होता है ना, एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं। अब आपने क्या करना है, इनको अच्छी तरीके से ऐसे घिस के धो लेना है। अब आपने लेना है मिक्सी का जार। जार के अंदर आपने ये देखिए ऐसे थोड़े काजू डालना है, इस तरीके से जैसे मैंने डाले, और चीज डालना है, और आपने इसमें डालनी है 3 हरी मिर्च ऐसे तोड़ के, और आपने इसमें डालना है दूध। अब आपको इसका प्रोसीजर समझा दे रहा हूं। आप ऐसे थोड़ी थोड़ी करके चीजें डालें, एक साथ काजू ना पीसें। आपने 400 ग्राम काजू में कितना चीज डालना है, तो आपने चीज लेना है 150 ग्राम। मिर्च आपने 3 ही डालनी है, इससे ज्यादा ना डालें, 2 भी डाल सकते हैं, लेकिन 3 क्या है, थोड़ा मजा आ जाएगा, चटक आ जाएगी। और आपने पीसना है दूध में डाल के, मतलब थोड़ा थोड़ा करके आपने सारी चीजें डालनी है। अब मैं इसी तरीके से सब पीस लूंगा। ये देखिए मैंने ये पीस लिया है बहुत ही अच्छी तरीके से। जब आप सारे काजू पीस लेंगे, उसके बाद आपने लेनी है कैसी परात। परात के अंदर आपने डालना है सबसे पहले टंगा हुआ दही, यानी कि हैंग कर्ड। उसके बाद आपने इसमें डालना है 2 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 टीस्पून कसूरी मेथी पाउडर, 1 टीस्पून इलायची पाउडर, 1 टीस्पून व्हाइट पेपर, 1 टीस्पून नमक। ये सारी चीजें डालने के बाद आपने इसको ऐसे ही रखिए, अच्छे से पहले फेंट लेना है, ताकि अगर दही में दाना हो तो वो खत्म हो जाए। ऐसे अच्छे से फेंट लें, जैसे कि मैंने फेंटा है इस तरीके से। उसके बाद आपने इसमें डालना है काजू और चीज का पेस्ट जो हमने बनाया था। ये देखिए सभी डाल दें पूरा बॉल पहुंच के। और अब आपने इसमें डालना है 2 टेबल स्पून सलाद ऑयल। ऑयल डालने के बाद आपने इसमें डालना है फ्रेश क्रीम, कम से कम 100 ग्राम डालें। अब आपने इसको अच्छी तरीके से मिलाना है। अब मैंने आपको इसमें दही की क्वांटिटी नहीं बताई। आपने दही डालना है 150 ग्राम, बस इसको टच करना रहता है दही को, ज्यादा ना डालें, नहीं तो बिल्कुल मजा नहीं आएगा। देखिए बहुत ही मस्त हो गया है। नमक आप 1 टीस्पून ही डालें, क्योंकि चीज में नमक होता है, इस चीज का आपने ध्यान रखना है। अब आपने एक ऐसा जीआई पैन लेना है, या फिर आप कोई दूसरा बॉल भी ले सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें ये देखिए इस तरीके से डाल दें। ऐसे आपने डाल के और इसको ढक्कन लगा के अंदर फ्रीज में रखना है। डीप फ्रीज में ना रखें, ये आराम से 6 दिन चलेगा। 6 दिन इसको कुछ होने वाला नहीं है। और नमक आपने अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है।